साल अभी तक जिंदा हो? क्यों बे, हमको क्या होगा? अबे आ, आधा कमर पानी पार करके आ रहा हूँ, मुझे तो लगा डूब गए होगे। क्यों बे, ये नमूना यहाँ पे क्या कर रहा है? आइया, मेरे घर में भी पानी भर गया जी। घर पूरा सांबर सांबर हो गया है। तो तेरे को क्या हुआ? तेरा मुंह क्यों लटका हुआ है? अबे पूछ मत यार, 5 दिन से एक ही चड्डी पहन के रखा हूँ, साला सूखने से पहले फिर से गीली हो जाती है। अपना छोटू भीग भीग के किसमिस हो गया है। हाँ तो पहन के क्यों रखा है? तो क्या नंगा घूमूं? पता नहीं और कितना बारिश होना बाकी है। आइए कुछ भी कहो जी, पर बारिश का एक फायदा तो है। तो तुझे इस बारिश में भी फायदा दिख रहा है? और वो क्या? आइया, बाहर कार लेके निकलो तो फिर मैं कार वॉश हो जाता जी। क्यों ना मैं तेरे को खिड़की से बाहर फेंक दूं, फिर फ्री में फेस वॉश हो जाता जी। आइया, गुस्सा क्यों होता जी? मजाक मजाक कर रहा था मैं। जोक जोक जोक। वैसे भी आज न्यूज़ में बोला कल से बारिश ऑफ। मुत्तू, तू कितना वो भोसड़ी वाला? नहीं, वो भोपाड़ी का, वो भोला है रे। आइया क्यों जी? छोड़, तूने खबर सुनी? टिकटॉक फिर से अनबैन हो रहा है। हाँ, वैसे भी और बचा क्या है, शहर को आधा पानी ने डुबाया, अब आधा ये टिकटॉक वाले डुबा देंगे। आइया, टिकटॉक अनबैन होगा जी। आइया मैं चलता हूँ जी, मेरे को कुछ इम्पोर्टेंट काम से पाउडर खरीदने को जाना है। पाउडर? उससे क्या करेगा? आइया तेरी प्यारी प्यारी दो अखिया। ले, ये भी टिकटॉक का 14 है क्या? मुझे क्या पता। ले, फिर से बारिश शुरू हो गई। अरे यार,